लेके आया तू आज? तू बता, गैस कर इसमें क्या है। हीटर? नहीं नहीं, ये ऐसी चीज है खाने से रिलेटेड है। खाने से रिलेटेड मोमोज वाले बर्तन है क्या? अरे नहीं नहीं, अभी अनबॉक्सिंग करता हूँ फिर बताता हूँ इसमें क्या है। हाँ जल्दी कर अनबॉक्सिंग, ये ले कटर। हाँ कर रहा हूँ, ले खुल गया। ओए इतना बड़ा मोमोज वाला बर्तन है। अरे नहीं यार, मोमोज वाला बर्तन नहीं है इसमें, अभी बाहर निकालता हूँ, रुक। रुक रुक, मैं निकालती हूँ बाहर इसको। ये तो बहुत भारी लग रहा है, तू ही निकाल दे। हाँ रुक, मैं ही निकालता हूँ। सही में बहुत भारी है, ले निकाल दिया। ओए ये क्या है? ये तो नहीं लग रहा मुझे मोमोज वाला बर्तन। अरे रुक, अभी इसका रैपर निकालता हूँ। अब आया समझ क्या है। ओए ये तो माइक्रोवेव आ गया हमारे घर। तेरे मोमोज का तो पता नहीं, केक और पिज्जा जरूर बन जाएगा इसमें। चल ठीक है फिर मैं जा रही हूँ इसमें केक बना